हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे चैनल नोवेल स्टडी वन पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्त, आप लोग मुझे बहुत प्यार और सपोर्ट दे रहे हैं। आप लोगों को तहे दिल से धन्यवाद दोस्तों। तो दोस्तों, आज का वीडियो कुछ खास होने वाला है क्योंकि आज की वीडियो में देखेंगे आरआरबी एनटीपीसी जो प्रोसेस होगा पूरा, उनमें एक होगा आपका टाइपिंग टेस्ट। तो क्या होता है पूरा प्रोसेस जानेंगे टाइपिंग टेस्ट, क्योंकि ये मस्ट है आपको। अगर एग्जाम आप क्लियर तो कर लेंगे, लेकिन ये टाइपिंग टेस्ट में आपकी स्पीड एकाएक नहीं बनेगी। तो इन पूरा प्रोसेस को हम जानेंगे इस वीडियो में। और अगर आप अगर जानना चाहते हैं कि टाइपिंग टेस्ट को हम कैसे क्लियर करें, तो पूरा वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलते हैं अपना वीडियो पर। तो यहाँ पर आगे हैं, देखिए वीडियो शुरू कर रहे हैं। और देखिए सबसे पहले तो बात करते हैं कि ये होगा किस पर। तो देखिए कुछ ऐसे टाइपिंग टेस्ट है जो कि आपका कंप्यूटर पे होगा। ठीक है, जैसे कंप्यूटर में वर्क करने वाले के लिए कंप्यूटर पर होगा, और कुछ टाइप राइटर में भी होगा। तो दोस्तों, ध्यान रखिएगा इन बातों को। खास करके आप जो है कि कंप्यूटर आपके पास अवेलेबल होगा तो उस पर प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर नहीं होगा तो आप मोबाइल पे भी कर सकते हैं एज ए कीबोर्ड जोड़ के। उनका भी प्रोसेस हम बताएंगे एक वीडियो बना के, क्योंकि बहुत सारे हमारे दोस्त ऐसे भी हैं जिनके पास कंप्यूटर या लैपटॉप अवेलेबल नहीं है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या होगा, एक पैराग्राफ दिया रहेगा और उस पैराग्राफ को कंप्यूटर या टाइप राइटिंग में आपको जो है कि टाइप करना है, टाइपिंग करना है। तो जान लेते हैं इसका पूरा प्रोसेस। देखिए सबसे पहले तो ये पूरी गाइडलाइन है एग्जाम टाइपिंग टेस्ट का। और देखिए किन किन पोस्ट के लिए होता है आपका। लगभग में 3 ऐसे पोस्ट हैं जो कि +2 वाले के लिए, +2 लेवल के हैं। और 3 से 4 पोस्ट हैं जो ग्रेजुएशन लेवल वाले के हैं, जो कि इसका टाइपिंग अकील टेस्ट देखा जाएगा एग्जाम में। इस मेन होता है यूँ, क्योंकि अगर आप एग्जाम क्वालिफाई करके आते हैं और यहाँ पे छट जाते हैं तो बहुत ही दुख की बात है दोस्तों। क्योंकि यहाँ से आपका प्रैक्टिस इसमें मस्ट है। इसमें कुछ ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है, आपको आधा घंटा या 20 मिनट की प्रैक्टिस रोज करते रहना है। आप एग्जाम सीबीडीटी की तैयारी कीजिए, साथ के साथ आप जो है इसका भी तैयारी करते रहिए। आपको 10 से 15 मिनट का प्रैक्टिस करते रहना है। तो देखिए सबसे पहले तो जान लेते हैं कि पहला जो है हमारा ये स्पीड फॉर टाइपिंग। तो देखिए स्पीड फॉर टाइपिंग हिंदी और इंग्लिश के लिए वेरी करेगा, अलग अलग होगा। टाइपिंग स्पीड इज 20 वर्ड्स पर मिनट, हिंदी के लिए होगा ये। अगर इंग्लिश में आप करेंगे तो स्पीड फॉर टाइपिंग 30 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश, यानी कि इंग्लिश में आप 30 वर्ड करना पड़ेगा और आपका हिंदी में जो है 25 वर्ड करना पड़ेगा। तो ये चॉइस होगा कि आप किस पे करेंगे। अगर आप हिंदी सेलेक्ट करेंगे तो आपको स्पीड चाहिए पर मिनट 25 वर्ड्स, और आप इंग्लिश सेलेक्ट करेंगे तो 30 वर्ड चाहिए पर मिनट। उसके बाद देखिए द कैंडिडेट आर रिक्वायर्ड टू अटेम्प्ट आइदर इन इंग्लिश और हिंदी, किन्हीं एक का चॉइस आप कर सकते हैं जो आपको इजी लगे या अच्छा लगे। टाइपिंग ड्यूरेशन देखिए, अगर टाइपिंग ड्यूरेशन की बात करेंगे तो ड्यूरेशन ऑफ द टेस्ट विल बी 10 मिनट, यानी कि 10 मिनट का टोटल होगा। दोस्तों कभी कभी ये घटा भी देते हैं, नंबर ऑफ कैंडिडेट जब वहाँ पे ज़्यादा हो जाते हैं तो इसको कर देते हैं 10 से कुछ 8 मिनट का कर देंगे, या तो आपको 2 घटा के 8 कर देंगे, या तो 5 मिनट कर देंगे, तो वर्ड भी घटेगा, इसी के ही एवरेज चलेगा। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, कहता है कि ये पूरा फार्मूला होगा इनका। पूरा फार्मूला हमने डिस्कस कर रखा है कि किस तरह से ये कैलकुलेट किया जाएगा। देखिए फार्मूला फॉर आरआरबी एनटीपीसी टाइपिंग टेस्ट, पूरा फोर टाइपिंग टेस्ट जो होगा 10 मिनट का होगा। देखिए मिस्टेक कितना चलेगा, 5% मिस्टेक आपका चलेगा। 5% मिस्टेक यानी जो जो आपका पासेस दिया रहेगा ना उसके अकॉर्डिंग आपको करना है। और उसमें जो है कि आप जो मिस करते हैं, मान के चलिए आपको लिखेगा रूट, ठीक है, आप ROOT, लेकिन आपने लिखा उसको RUT। अगर पढ़ते से स्पीड में टाइप कर रहे हैं तो इसको एक काउंट किया जाएगा, इस मिस्टेक को काउंट किया जाएगा, याद रखिएगा। अगर टोटल स्ट्रोक टाइप की बात करें तो ये 1600 आएगा, तो याद रखिएगा टोटल वर्ड्स। उसके बाद वर्ड्स टाइप, तो 1600 करना है आपको। देखिए 1600/5 करना है, और 320 होता है ये इक्वल 1 वर्ड = 5 स्ट्रोक। एक वर्ड मतलब कि 5 स्ट्रोक का होता है, याद रखिएगा 5 स्ट्रोक का एक वर्ड होता है। टोटल मिस्टेक देखिए 19 है। इग्नोरेबल मिस्टेक कैसे निकालेंगे, तो ये देखिए अगर 320 आपका स्ट्रोक बन रहा है तो 5% इसका निकाला जाएगा, तो ये 16 निकलेगा। आप याद रखिएगा, ध्यान रखिएगा 5 यानी कि 320 स्ट्रोक बनेगा आपका 1600 में। ठीक है, तो इनमें जो है कि अगर 5% निकालिएगा तो इसका 16 निकलेगा। अगर बात कर लेते हैं, थोड़ा सा स्क्रॉल नीचे करते हैं, तो देखिए यहाँ पर ये जो आपका नेट मिस्टेक फॉर एवुलेशन, देखिए 16 में से 19 बराबर 3 मिस्टेक टू बी डिडक्टेड फॉर द अराइविंग एट द नेट वर्ड इस टाइप। देखिए उनका भी नेगेटिव मार्किंग है, याद रखिएगा। जिस तरह से एग्जाम में आपका नेगेटिव मार्किंग है
उस तरह से आपका टाइपिंग स्पीड में भी नेगेटिव मार्किंग है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इसका तो प्रैक्टिस करते जाइए, मस्ट है। जैसे आपका CBDT 1 आपका लास्ट होता है एग्जाम, वैसे आप जो है कि टाइपिंग स्पीड और +2 CBDT का तैयारी करते रहिए, क्योंकि ये मेन होता है आपका ये टाइपिंग स्पीड निकालना। अगर टाइपिंग वाला प्रेफरेंस आपका ऊपर होगा, जैसे जिस पोस्ट के लिए टाइपिंग प्रेफरेंस ऊपर होगा, तो उन स्टूडेंट को बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उनका जो है कि पहले टाइपिंग टेस्ट के लिए CBDT के लिए बुलाएगा पहले। तो देखिए, अराइविंग एट द नेट वर्ड स्पीड 320 यानी कि 3 × 10, तो ये 290 रह जाएगा। तो इसका नेगेटिव मार्किंग भी है इसमें। अगर टोटल आप इग्नोर तो किया जाएगा, लेकिन होगा क्या, जितना मिस्टेक करेंगे ना, वो आपका टोटल स्पीड जो बनेगा आपका, उनमें काउंट किया जाएगा, उनमें माइनस किया जाएगा एज पर फार्मूला। देखिए, फार्मूला मेन है आपका, इन फार्मूला का ही मैंने नंबर ऑफ टोटल वर्ड्स टाइप, जितना भी मान के चले कि नंबर आप क्या करेंगे, टोटल करेंगे, ठीक। जितना भी नंबर मान के चलिए कि आप 1500 नंबर कर दिए। उसके बाद कहता है नंबर ऑफ द नेट मिस्टेक्स, कितना नंबर आप नेट मिस्टेक करते हैं, तो यहाँ ये कर देगा, ठीक है। और उसका 10 गुना नंबर ऑफ मिस्टेक, यानी कि ये देखिए, इसके बाद ये कर देगा, ठीक है, 10 इंटू। उसके बाद कहेगा टाइम ऑफ टेस्ट। देखिए, ये टाइम अगर 10 मिनट है, इसको घटाया बढ़ाया जा सकता है अकॉर्डिंग टू बोर्ड, यानी कि एग्जाम सेंटर पर जिस तरह से माहौल रहेगा। मान के लिए ज़्यादा कैंडिडेट अगर होगा तो ये टाइम आपका कम भी कर सकता है, यानी कि अगर 10 मिनट का रहा तो ये 5 मिनट का भी कर सकता है। याद रखिएगा, ये बहुत नोट करने वाला है, क्योंकि आप जान के चलेंगे 10 मिनट, लेकिन ये 5 मिनट भी कर देता है कभी कभी। तो स्पीड पर मिनट, देखिए पर मिनट स्पीड, इस तरह से इसमें क्या करेंगे, टाइम टेस्ट यानी 5 मिनट है तो 5 मिनट से भगा देंगे, तो ये भी आपका घट जाएगा। ये भी अगर 10 मिनट से भाग देंगे तो ये कैलकुलेशन इस तरह से होगा। उसके बाद स्पीड पर मिनट जो होगा, यहाँ से कैलकुलेट करेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, यहाँ से कैलकुलेट कर लेंगे। उसके बाद देखिए कि 290/10 बराबर क्या होगा, 29 पर मिनट। तो दोस्तों, आप ध्यान रखिएगा, अगर ये टाइपिंग स्पीड में, अगर मान के चलिए थोड़ा सा आप एक्स्ट्रा बता देते हैं कि अगर आपको एक पैराग्राफ दिया है, मान के चलिए ये पैराग्राफ कोई पेज का आपको दे दिया है, इसमें कुछ भी लिखा हुआ है, ये आपको टाइप स्पीड करना है, यही टाइपिंग करना है आपको, ठीक है। इन टाइपिंग करते वक्त आप क्या करेंगे, अगर मान के चलिए कि जो टाइम आपको दिया हुआ है, अगर वो ही टाइम में ये पूरा हो गया, आपके पास समय बचा है, तो इसके आप क्या करिएगा, ये प्रोसेस को दोहराते रहिएगा जब तक आपका टाइम अलॉटेड टाइम, यानी कि अलॉटेड टाइम कहते हैं कि जितना टाइम मिलेगा आप सब यूज करिएगा, ठीक है, क्योंकि वो भी आपका काउंट होगा। तो ऐसा मिस्टेक नहीं कीजिएगा, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इंपॉर्टेंट फैक्ट है इस एग्जाम के दृष्टि से। तो दोस्तों, अब चलते हैं कि आप जो है कि इसका तैयारी कैसे करेंगे, तो ये भी बात बता देते हैं कि सबसे पहले तो आपके पास अगर कंप्यूटर है, तो कंप्यूटर है, आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक पर, हिंदी या इंग्लिश किसी एक पर एक्सपर्ट बन जाइए टाइपिंग करने में। कम से कम आपको लगभग में स्पीड अच्छा रखना है। आप जो है जनरल घर पे जब इस टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं या कर रहे हैं प्रैक्टिस, तो आपको कम से कम 35 होना चाहिए, 35 से 40 होना चाहिए। वहाँ पर का माहौल कुछ और होता है, घर का कुछ माहौल और होता है, तो याद रखिएगा वहाँ से 5-10 स्पीड बढ़ा के रखिएगा। तो कैसे करेंगे, तो सबसे पहले तो आप, अगर आपके पास कंप्यूटर या मोबाइल नहीं है, तो एक USB कीबोर्ड लीजिए और उसको मोबाइल से कनेक्ट दीजिए, आपका जो है केबल के थ्रू, USB केबल के थ्रू, और उससे भी आप कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसका अगर वीडियो बनाना आप चाहते हैं कि मोबाइल से किस तरह से सीखेंगे, तो उन पर अगर वीडियो चाहिए तो कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा। और कितने पोस्ट, जैसे कि एक वीडियो और बनाएंगे जिस पोस्ट बाय पोस्ट, कौन से पोस्ट के लिए टाइपिंग टेस्ट है, कौन से पोस्ट के लिए एप्टीट्यूड कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है, सबका एक डिटेल वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों, कैसा लगा मेरा वीडियो कमेंट्स में जरूर लिखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा दोस्तों। थैंक यू। जय